नमस्कार किसान भाई, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पावर में। आज की वीडियो में हम रिव्यू करेंगे और बात करेंगे स्वराज 744 XT के बारे में कि 2021 मॉडल में क्या चेंज किया गया और फुल रिव्यू करेंगे। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं सामने से। तो सामने हाइलोजन हेडलैम्प दिया गया जैसे सभी स्वराज में आते हैं, और यहाँ पे काफ़ी अच्छा बम्पर दिया गया और यहाँ पे स्वराज का लोगो दिया गया और ग्रिल काफ़ी स्वराज के डिज़ाइन में ही है और नीचे नंबर प्लेट आपको दिख जाएगी। अब दोस्तों इसकी लुक की बात की जाए तो लिखा गया स्वराज 744 XT, उसी के आगे लिखा गया सिंस 1974 और सॉलिड पावर और सॉलिड भरोसा लिखा हुआ है। और यहाँ पे 4 स्टार रिवर्स PTO की ब्रांडिंग दी गई है। रिवर्स PTO में क्या होता है कि आप PTO को आपको उल्टा भी चला सकते हैं। और इसकी स्टीयरिंग की बात की जाए तो इसके अंदर पावर स्टीयरिंग में ही आता है और सिंगल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग में आता है। और इसकी एक्सल की बात की जाए तो एडजस्टेबल एक्सल दिया गया है, आप एक्सल को एडजस्ट कर सकते हैं। और इसकी टायर साइज की बात की जाए तो फ्रंट टायर 750/16 का फ्रंट टायर दिया गया है। और इसकी बैक टायर की बात की जाए तो इसके अंदर 14/28 का बैक टायर दिया गया है जो गुडियर का टायर है, आप MRF के टायर में भी ले सकते हैं। और इसकी इंजन की बात की जाए तो इसके अंदर स्वराज 963 का इंजन दिया गया है जो 52 हॉर्स पावर और 3478 सीसी में आता है। बिल्कुल स्वराज 963 का ही है, लेकिन इसकी हॉर्स पावर थोड़ा कम किया गया है। इसकी हॉर्स पावर की बात की जाए तो 52 हॉर्स पावर का इंजन है जो 3478 सीसी में आता है। बाकी 3 सिलेंडर में बिल्कुल ही आता है। और ये आप देख सकते हैं माइक्रोबॉस का इनलाइन पंप दिया गया है और इसी के नीचे 2 डीजल फिल्टर दिया गया है, उसी के आगे वाटर सेपरेटर दिया गया है। और इसकी एयर क्लीनर की बात की जाए तो इसके अंदर 3 स्टेज ऑयल टाइप का एयर क्लीनर दिया गया है और यहाँ पे डस्ट कलेक्टर दिया गया है। ये 3 स्टेज ऑयल क्लीनर काफ़ी अच्छा स्वराज में काम करता है। और यहाँ पे इंजन ऑयल कूलर भी दिया गया है जो इंजन की ऑयल जिसे मोबिल ऑयल कहा जाता है, तो वो इंजन को ठंडा करने के लिए दिया गया है कि कूलेंट के जरिए इंजन का ऑयल ठंडा होता है। और इसकी क्लच की बात की जाए तो इसके अंदर डुअल क्लच में ही आता है, इसके अंदर सिंगल क्लच का कोई भी ऑप्शन नहीं है, अब डुअल क्लच ही आपको मिलेगा। अब हम इसके दूसरे साइड से रिव्यू करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अल्टरनेटर दिया गया है जो 35 एम्पियर का है, TBS लुकस का दिया गया है। और यहाँ पे 2 पंप दिया गया है, एक पंप पावर स्टीयरिंग के लिए दिया गया है और दूसरा पंप हाइड्रोलिक के लिए दिया गया है। और इसी के नीचे इंजन ऑयल फिल्टर दिया गया है, उसी के आगे हाइड्रोलिक फिल्टर दिया गया है जो हाइड्रोलिक ऑयल को फिल्टर करता है। और वहाँ पे एटोलेक्ट कंपनी का सेल्फ मोटर दिया गया और यहाँ पे बैटरी बॉक्स दिया गया जिसके अंदर 88 एच की एक साइड की बैटरी दी जाती है, आप चाहें तो 90 एच की बैटरी भी ले सकते हैं। और यहाँ पे साइलेंसर कुछ इस प्रकार का दिखता है और ये साइलेंसर काफ़ी अच्छा लगता है और आवाज़ भी काफ़ी अच्छा आता है। और यहाँ पे ब्रेक पैडल दिया गया है जिससे आप ब्रेक लगा सकते हैं। और ये ब्रेक ऑयल इमर्स्ड ब्रेक में ही आती है, ये ड्राई डिस्क ब्रेक में नहीं आती है, सिर्फ ऑयल इमर्स्ड ब्रेक में ही ये मिलती है। दोस्तों बैक साइड से कुछ इस प्रकार का दिखता है, वही लाइट दिया गया और ये काफ़ी अच्छा लगता है। और यहाँ पे देखें तो इसके अंदर मडगार्ड के लिए मडगार्ड वाइब्रेट ना करे, इसीलिए यहाँ पे सेफ्टी रॉड दिया गया है कि मडगार्ड वाइब्रेट ना करे। और यहाँ पे रिफ्लेक्टर दिया गया और यहाँ पे वाटर बोतल होल्डर दिया गया है। और इसके अंदर डिस्ट्रीब्यूटर भी दिया गया है जिसे आप लेजर लेलर या फिर रिवर्सिबल MV फ्लो चलाना चाहें तो यहाँ पे आप ट्रॉली को और रिवर्सिबल MV फ्लो को आप कनेक्ट करके चला सकते हैं। और ये इसका लीवर दिया गया है जिसे आप ऊपर चला सकते हैं। और दोस्तों इसके हाइड्रोलिक की बात की जाए तो इसके अंदर 3 पॉइंट सेंसिंग के साथ हाइड्रोलिक दी गई है जो आप किसी कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने ज़रूरत के हिसाब से। और ये इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी 1700 kg लिफ्टिंग कैपेसिटी दी गई है। और ये लोअर लिंक इस प्रकार में दिखाई देता है और ये काफ़ी हैवी लोअर लिंक दिया गया है, पहले हल्का कर दिया गया था लेकिन अब फिर वापस हैवी कर दिया गया इसको। और इसकी PTO पावर की बात की जाए तो इसके अंदर 43 हॉर्स पावर की इसकी PTO पावर दी गई है, 43.2 हॉर्स पावर की। और ये मल्टी स्पीड PTO के साथ में आती है। इसकी रियर एक्सल की बात की जाए तो इसके अंदर सिंगल पॉइंट ग्रीसिंग के साथ रियर एक्सल दिया गया है जो बुल पिनियन रिडक्शन में ही आता है, ये भी काफ़ी अच्छा एक्सल होता है, लेकिन इसके अंदर EPI रिडक्शन नहीं दिया गया। दोस्तों यहाँ पे पैर रख के आप आसानी के साथ चल सकते हैं। तो चलिए अब हम इसके ऊपर चढ़कर ऊपर से देख लेते हैं किस प्रकार दिख रहा है। चलिए तो ऊपर से देखने में कुछ इस प्रकार दिखता है, बोनेट काफ़ी ऊंचा ट्रैक्टर है और यहाँ पे एयर क्लीनर दिखाई देता है और यहाँ पे साइलेंसर दिया गया और ये स्टीयरिंग दिया गया, स्टीयरिंग काफ़ी छोटा इसके अंदर स्टीयरिंग दिया गया है। और ये 735 FE है, इसमें थोड़ा सा बड़ा स्टीयरिंग दिया गया लेकिन ये छोटा दिया गया है। ये 735 FEE के अंदर बड़ा स्टीयरिंग दिया गया लेकिन ये देखेंगे तो आपको काफ़ी छोटा स्टीयरिंग दिया गया। और यहाँ पे ऑयल प्रेशर का मीटर दिया गया है, यहाँ पे फ्यूल मीटर दिया गया, यहाँ पे टेम्परेचर
और यहाँ पे बैटरी चार्जिंग, और यहाँ पे हॉर्स मीटर, और यहाँ पे 100 दिया गया, और यहाँ पे साइड मिरर दिया गया जो आप पीछे की बांध कर देख सकते हैं। और यहाँ पे नीचे की के लिए दिया गया है, हेडलाइट के लिए दिया गया है, और ये लेफ्ट राइट के लिए दिया गया है, और ये पैर रखने के लिए यहाँ पे दिया गया है जो आप ट्रैक्टर के चलाते समय आप पैर रख के चला सकते हैं। और यहाँ पे स्टॉप लीवर भी दिया गया है जिससे आप इंजन को बंद कर सकते हैं। और इसकी गियर बॉक्स की बात कीजिए तो इसके अंदर 8 फॉरवर्ड और 2 रिवर्स का स्लाइडिंग मैच गियर बॉक्स दिया गया है, लेकिन इसे कई किसान भाई कॉन्स्टेंट मैच कहते हैं, लेकिन ये कॉन्स्टेंट मैच गियर बॉक्स नहीं है, ये स्लाइडिंग मैच में ही है। अभी 2021 मॉडल में स्लाइडिंग मैच नहीं आ रहा है, लेकिन अगर आप 2022 मॉडल में लेंगे तो उसके अंदर हाई लो मीडियम में ये गियर बॉक्स आपको मिलेगा। और यहाँ पे ब्रेक पैडल दिया गया है, और यहाँ पे ब्रेक हैंड ब्रेक दिया गया, और ये हैंड रेस्ट, ये फुट ब्रेक दिया गया। अब हम इसके दूसरे साइड से देखा जाए तो यहाँ पे हाइड्रोलिक के लिए दोनों वाल्व दिए गए हैं, एक पोजीशन कंट्रोल दिया गया है, दूसरा हाइड्रोलिक कंट्रोल। पोजीशन और ड्राफ्ट कंट्रोल से आप किसी भी इम्प्लीमेंट को आसानी के साथ चला सकते हैं। और यहाँ पे मोबाइल चार्जर बॉक्स दिया गया है जिसके अंदर आप मोबाइल चार्ज कर सकते हैं, और इसके अंदर चार्ज लगाकर आप इसके अंदर रख सकते हैं, इसके लॉक भी कर सकते हैं। और ये डिस्ट्रीब्यूटर के लिए दिया गया है जो मैंने आपको दिखाया था पीछे डिस्ट्रीब्यूटर, उसको ऑन कर सकते हैं। अब हम इसके दूसरे साइड से लुक देख लेते हैं, दूसरे साइड क्या दिया गया है। तो यहाँ पे PTO लीवर दिया गया है जिसे आप आगे करते हैं तो 540 की PTO चलेगी, और पीछे करेंगे तो CR-PTO जिसे मल्टी PTO के नाम से ही जाना जाता है। इसके अंदर मतलब कि ये गियर के हिसाब से चलेगी, पीछे कर देंगे तो आप ये गियर बॉक्स से आप जितनी भी गियर आगे की फॉरवर्ड रिवर्स या कोई भी गियर लगाएंगे तो उसके हिसाब से PTO चलेगी। ये काफ़ी अच्छा गियर बॉक्स होता है। और यहाँ पे टूल बॉक्स भी दिया गया, आप इसके अंदर टूल रख सकते हैं और इसको स्टोर भी कर सकते हैं। यही सब कुछ है स्वराज 744 XT के बारे में। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आपके पास स्वराज 744 XT या 744 कोई भी ट्रैक्टर है तो आप कमेंट करके उसके बारे में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।